हेलो फ्रेंड्स। बच्चों में होने वाला और सबसे ज़्यादा इरिटेटिंग कॉमन सिम्टम्स है सर्दी खांसी जुकाम। तो चलिए आज समझते हैं कि ये सर्दी खांसी जुकाम होता क्यों है। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट यानी कि नाक से लेके जो फेफड़े हमारे हैं, लंग्स हैं, वहां तक का जो पूरा एरिया है उसे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट कहते हैं। उसमें नाक आ जाता है, थ्रोट आता है, नीचे सांस की नली आती है और आगे चल के फिर वो डिवाइड होके उसके छोटे छोटे ब्रोंक्यूल्स बनते हैं और फिर लंग्स बनता है। तो ये रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो वायरस और बैक्टीरिया की एंट्री के लिए सबसे इजी और बहुत ही ज़्यादा कॉमन मार्ग है कि वहाँ से वायरस और बैक्टीरिया इजीली एंटर कर सकते हैं और हमारे बॉडी में इन्फेक्शन फैला सकते हैं। तो भगवान ने हमें ऐसा डिफेंसिव मैकेनिज्म दिया है कि जैसे ही वायरस, बैक्टीरिया या तो फिर कोई एलर्जेंस। एलर्जेंस किसे कहा जाता है? कोई भी टाइप की धूल, धुआं, मिट्टी, पोलन्स, फिर कोई स्ट्रॉन्ग परफ्यूम हो गया, जो पिजन्स होते हैं उसके फेदर्स हैं, डॉग या कैट के जो बाल हैं, तो ये सब चीज़ें एलर्जिक होती है। कोई फ्रूट्स, पीनट्स, ये सब भी एलर्जिक होते हैं। और जब भी हम ऐसी कोई भी चीज़ हमारे बॉडी के अंदर नाक के द्वारा, मुंह के द्वारा एंटर होती है, तो ये डिफेंसिव मैकेनिज्म जो है वो एक्टिवेट हो जाती है। सबसे पहले समझते हैं कि स्नीजिंग क्यों होता है। जब भी कोई एलर्जिक या तो फिर वायरल इन्फेक्शन हमें होता है, तो नाक के अंदर जो डिफेंसिव मैकेनिज्म है वो एक्टिवेट हो जाता है और वो स्नीज कर करके वो जो भी एंटर हुआ है उसको बाहर फेंकने की कोशिश करता है। इसलिए स्नीजिंग होती है। रनी नोज क्यों होता है? तो बॉडी जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो ऐसा चिकना एक लिक्विड जनरेट करता है कि उसमें बैक्टीरिया, वायरस या तो फिर जो एलर्जन है वो फंस जाए और आगे अंदर नीचे के ट्रैक में ना जा सके। तो इस वजह से रनी नोज होता है। नीचे अगर बात करें तो गले में दर्द होना, फिर गले में जलन होना, ये सब चीज़ें इसलिए होती है कि बैक्टीरिया, वायरस या तो फिर एलर्जन यहीं पे फंस जाए और नीचे की ओर ना जा सके। कफिंग क्यों आता है? तो कफिंग के लिए हमारे बॉडी में चेस्ट के अंदर, मतलब कि जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उस पे और ब्रेन के अंदर कफ रिसेप्टर्स होते हैं। जब भी कोई वायरस, बैक्टीरिया या तो फिर एलर्जन यानी कि फॉरेन बॉडी रेस्पिरेटरी सिस्टम में एंटर होती है, तो ये कफ सेंटर्स एक्टिवेट हो जाते हैं और वो कफिंग कर करके ये सब जो भी एंटर हुआ है उसको बाहर थ्रो आउट करने की कोशिश करते हैं। तो इसी वजह से हमें कफिंग होता है। बहुत बार क्या होता है कि ये कफिंग जो रिसेप्टर्स है वो एक्टिवेट हो जाते हैं। वायरस, बैक्टीरिया या तो फिर एलर्जी तो ठीक हो जाती है, पर ये रिसेप्टर्स अपने नॉर्मल फेज में आने के लिए बहुत लॉन्ग टाइम लेते हैं और इसी वजह से हमें कफिंग 10 से 12 दिन या 14 दिन तक भी चलता रहता है। उसके अलावा जब भी ये वायरस, बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होता है, एलर्जी होती है, तो ऐसे टाइम पे सांस की नली का जो अंदर का लेयर है, म्यूकोजा है, वो डैमेज हो जाता है और उसके अंदर जो लेयर है उसको रिपेयर होने में 10 से 12 दिन का टाइम लगता है। जैसे ही हमें आउटर साइड में अगर कोई चोट लगती है, तो उसको नॉर्मल स्किन आने में हमें मिनिमम 1 वीक या 10 दिन या 12 दिन, 15 दिन भी लग जाते हैं। वैसे ही सांस की नली में अगर कोई प्रॉब्लम होती है, इन्फेक्शन होता है, तो उसको हील होने में भी सेम इतना टाइम लगता है। जब तक वो हील नहीं होता है तब तक हमें वहाँ पे इरिटेशन होती रहती है और उसी वजह से स्पूटम जनरेट होता है, कफिंग होती है, सर्दी होती है। तो बहुत बार हमने देखा है कि वायरल इन्फेक्शन में या तो फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन में हमें फीवर चला जाता है, पर ये सिम्टम सर्दी, खांसी, जुकाम एडल्ट्स में और बच्चों में बहुत लॉन्ग टाइम तक चलते रहते हैं। तो ऐसे केसेस में हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो आपको अपने डॉक्टर की प्रिस्क्राइब मेडिसिन लेनी चाहिए। कोई भी कफ सिरप या तो फिर जो भी एंटी एलर्जिक मेडिसिन्स है, वो 5 से मैक्सिमम 7 दिन तक ही हमें लेनी चाहिए। उसके बाद अगर थोड़ी-थोड़ी खाँसी आ रही है, तो आप उसको इग्नोर कर सकते हैं और उससे रिलीफ़ करने के लिए आपको होम रेमेडीज़ ट्राई करनी है, जिसमें गर्म पानी पीना है, शहद आप ले सकते हैं, ड्राई जिंजर पाउडर, तुलसी का रस, अदरक का रस, ये सब आप ट्राई कर सकते हैं। फिर अगर बहुत ज़्यादा खाँसी आ रही है तो आप मुँह में 2 से 3 बार लॉजेंजेस रखिए, जो विक्स या हॉल्स आते हैं। गर्म पानी पीजिए, हल्दी वाला दूध पीजिए। तो ये सब चीज़ें करके खाँसी धीरे-धीरे ठीक होती है।
खाँसी अगर थोड़ी-थोड़ी आती है, थोड़ा-सा सर्दी-ज़ुकाम है, तो उसे हमें इग्नोर करना चाहिए, क्योंकि ये बॉडी का डिफेंसिव मैकेनिज़्म है और हर सिम्पटम्स को हम मेडिसिन से ट्रीट नहीं कर सकते। अगर फ़ीवर चला गया है मतलब कि बॉडी का इन्फेक्शन जो है जो वो ठीक हो गया है। फ़ीवर भी इसीलिए आता है कि जब बॉडी में वायरस या बैक्टीरिया एंटर होता है, तब बॉडी उस बैक्टीरिया और वायरस को मारने के लिए, उसको रेप्लिकेट होने से बचाने के लिए, उसका रेप्लिकेशन बंद करने के लिए टेम्परेचर बॉडी का बढ़ाता है और हाई टेम्परेचर में वायरस और बैक्टीरिया मर जाते हैं। तो इसीलिए फ़ीवर भी आता है। इसीलिए हम कहते हैं कि कोई भी वायरल इन्फेक्शन में या तो फिर थ्रोट इन्फेक्शन में फ़ीवर 3 से 4 दिन तो आएगा, 5 से छठे दिन पे फ़ीवर कम हो जाएगा। अगर आपको ये सब सिम्पटम्स है, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, अपने डॉक्टर को दिखाना है और हमेशा ही प्रिस्क्राइब मेडिसिन लेनी है। खुद से लॉन्ग टाइम तक कोई भी कफ सिरप ना एडल्ट्स को लेनी चाहिए, ना ही बच्चों को लेनी चाहिए। अगर एलर्जिक कफिंग है, साँस लेने में दिक्कत हो रही है, बच्चा रात को नहीं सो पा रहा है, यूरिन कम हो गया है, वो कुछ भी खाना नहीं खा पा रहा है, तो ऐसे केसेस में हमें और इन्वेस्टिगेट करने की ज़रूरत पड़ सकती है, एक्स-रे कराने की ज़रूरत पड़ सकती है, नेबुलाइज़र देना पड़ सकता है और कोई दवाइयाँ देने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो ऐसे केसेस में आपको ज़रूर डॉक्टर को दिखाना चाहिए, पर अगर थोड़ा-सा खाँसी ज़ुकाम है, तो आप उसको इग्नोर कर सकते हैं, वो अपने आप धीरे-धीरे ही जाएगा। थैंक यू।